आदमी जब मुसीबत में होता है तब कोई नहीं देखता, और ठेके से 2 बियर ले ले तो आधा गांव देख लेता है। हमारे बचपन में 3G 4G 5G नहीं होते थे, सिर्फ गुरुजी और पिताजी होते थे। एक ही थप्पड़ में नेटवर्क आ जाता था। चाय की दुकान पर इतने छोटे कप हो गए हैं कि लगता है चाय नहीं पोलियो का ड्रॉप पिला रहे हैं। समय समय की बात है, जिस अंगूठे को गांव के लोग पहले ठेंगा बोला करते थे, आज उस अंगूठे को शहर के लोग लाइक कहते हैं। पप्पू स्कूल में गधा लेकर आया। टीचर बोला, ये क्यों लेकर आए हो पप्पू? मैम, आप ही तो कहती हो कि मैंने बड़े से बड़े गधों को इंसान बनाया है, तो मैंने सोचा कि इसका भी भला हो जाए। चिंटू पर बिजली का तार गिर गया और चिंटू तड़प तड़प के मरने ही वाला था। तभी अचानक उसे याद आया कि बिजली तो 2 दिन से बंद है, और वापस उठकर हंसते हुए बोला,